morning everybody, my name is Shahan and welcome to Rabbit Warm. So आज एक कीबोर्ड को लेके हम बात करने वाले, एक रिव्यूज़ देने वाले हैं जिसका मॉडल है जेब्रोनिक्स का एक कीबोर्ड जो है ZEB KM2100। ये है एक स्मार्ट कीबोर्ड जो आप लैपटॉप और डेस्कटॉप दोनों के लिए आप यूज़ कर सकते हो, और अगर आप गेमिंग के लिए लेना चाहती है तो भी ये बहुत अच्छे है। बहुत ही कम दाम में आपको मिलने वाले हैं। आपको दाम और इसका जो डिटेल्स है कहाँ पे मिलने वाले, इसका डिटेल्स में आपको बता दूंगी। तो चलिए उसके पहले आपका इस प्रोडक्ट के बारे में थोड़ा बहुत पैकेजिंग और इस प्रोडक्ट कैसा है ये आपको थोड़ा दिखा देता हूँ। चलिए। हाँ गाइस, तो आप देख रहे हैं ये वही कीबोर्ड है मल्टीमीडिया जो है ZEB KM2100। तो आपको पहले वीडियो में देख लीजिए, ये यहाँ पे लिखा है कि USB इंटरफेस 10 डेडिकेटेड हॉट की मॉड्यूलर डिज़ाइन एंड प्लग एंड प्ले विथ रुपी की, जो एक्चुअली पहले में होता है ये साइड में ये रुपी की। और इसका बैक में आप देख लीजिए थोड़ा, ये जेब्रोनिक्स का ही है। और इसका एक्चुअल प्राइस यहाँ पे जो लिखा है ये है 449। तो आपको इससे भी सस्ते में मिलेगा ये चीज़, आपको कोई दिक्कत लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसको हम खोल के पहले देखते हैं। तो ये है वो जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड। तो बहुत ही सिंपल कीबोर्ड है, लेकिन ये बहुत अच्छा एक कीबोर्ड है। तो आपको यह देखने को मिल रहा है, यहाँ पे बहुत एक्स्ट्रा की दिया हुआ है। और ये जब आप प्रेस करते हो तो अब ये बहुत एक सॉफ्ट फील आपको आता है। तो जब आप कुछ चीज़ टाइप करेंगे इसके ऊपर, ठीक है, तो आपको कुछ कंफर्टेबल फील होगा। ठीक है, ये कीबोर्ड दिया हुआ है जैसे हर एक मल्टीमीडिया कीबोर्ड में होता है। आपको मल्टीमीडिया कीबोर्ड में आपको अच्छे से आपको मिलता है। और यहाँ का जो बैक साइड है, बैक साइड भी बहुत अच्छा है। यहाँ पे दो स्टैंड दिया हुआ है, कीबोर्ड का स्टैंड जो आपको इंक्लाइंड दिखेगा। और यहाँ पे एक चीज़ दिया हुआ है जहाँ पे ये नॉन मूवेबल होता है। तो ये है हमारा वो कीबोर्ड जिसके लिए हम बोल रहे थे। हाँ गाइस, तो मैं जो बता रहा था कि अगर आपको ये कीबोर्ड अगर बाय करना है तो आप ज़रूर फ्लिपकार्ट से हो या अमेज़न से भी आप बाय कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये फ्लिपकार्ट का पेज शेयर किया हूँ, तो आप ज़रूर वहाँ पे चाहे तो आप बाय कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आशा करता हूँ कि आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। और आप ज़रा सब्सक्राइब करने के साथ साथ भी आप बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए, ताकि आप जब नेक्स्ट हाँ वीडियो को गाइस, हम तो ये है शेयर वो करें आपका आपके पास फ्लिपकार्ट ज़रूर का पहुंच पेज जाएगा। जो जहाँ पे लिखा तो है गाइस, थैंक यू जेब्रोनिक्स सो मच ZEB एंड थैंक्स फॉर KM2100 वाइड वॉचिंग। USB मल्टी डिवाइस कीबोर्ड। तो आप ये देख पा रहे हो, ये फ्लिपकार्ट का पेज है। तो अगर आप ये ख़रीदना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो आप जाके ये ले सकते हैं। अभी यहाँ का प्राइस 355 लिखा हुआ है, तो ये प्राइस कभी कम ज़्यादा कम हो सकता है। तो आप ये चॉइस करके ले सकते हो। अगर आपके पास कुछ ऑफ़र है अगर आपके प्रोफाइल पे, तो आप वो भी देख के आप ले सकते हैं। ठीक है, बस इतना ही बोलना है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।